तो फ्रेंड्स फाइनली Realme अपने Realme 5 और Realme 5 Pro के यूथ सक्सेस के बाद Realme अपना ब्रांड न्यू स्मार्टफोन Realme XT लॉन्च कर दिया है, जो कि ऑफिशियली चाइना में लॉन्च हो गया है। आपको बता दें कि यह वर्ल्ड का पहला 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा वाला फ़ोन होने वाला है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ वाटर ड्रॉप नोच वाला डिस्प्ले और स्नैपड्रैगन 712 का प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हम इसी Realme XT के कन्फर्म स्पेसिफिक्स के बारे में बताने वाले हैं और ये फ़ोन इंडिया में कब तक लॉन्च हो जाएगा फुल डिटेल्स के साथ जानकारी देने वाले हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स इसकी डिज़ाइन की बात करें तो ये फ़ोन आपको सुपर ग्लोसी गार्डियन फिनिशिंग के साथ मिलने वाली है। इसके बैक साइड में आपको ग्लास की फिनिशिंग देखने को मिल जाएगी। इसमें आपको 6.4 इंचेस की फुल HD एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जो कि गोरिल्ला ग्लास 5 के प्रोटेक्शन के साथ आएगा। आपको बता दें कि इसके बैक साइड में आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि Realme इस बार अपने फ़ोन को काफ़ी प्रोटेक्शन के साथ मार्केट में लाया है। इस फ़ोन में आपको वाटर ड्रॉप नोच वाला डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ फेस अनलॉक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कैमरे की बात करें तो ये वर्ल्ड का पहला 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा वाला फ़ोन होने वाला है। इसके बैक साइड में आपको 4 कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है। जो पहला प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का, जो कि मेन हाईलाइट कैमरा है, इसके साथ आपको 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, 2 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसर और 2 मेगापिक्सल माइक्रो लेंस देखने को मिल जाता है। इससे आप 4K वीडियो शूट कर सकते हैं और अलग अलग मोड के साथ फ़ोटो शूट भी कर सकते हैं। लो लाइट फोटोग्राफी के लिए ये कैमरा बेस्ट है। फ्रंट की बात करें फ्रेंड्स तो इसमें आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। इसके साथ ब्यूटी मोड, पोर्ट्रेट मोड का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें आपको Qualcomm स्नैपड्रैगन 712 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर एड्रीनो 616 GPU के साथ देखने को मिल जाता है, जिसमें गेमिंग एक्सपीरियंस काफ़ी बेटर देखने को मिलता है। एंड्रॉयड 9 Pie ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ ये फ़ोन आपको 3 वेरिएंट में देखने को मिलने वाला है, 4+64GB, 6+64GB और 8+128GB के साथ देखने को मिल जाता है। इसकी बैटरी लाइफ की बात करें फ्रेंड्स तो इसमें आपको 4000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, जो कि 20 वाट फास्ट वुक चार्जिंग के साथ बॉक्स में अवेलेबल है। ये आपके फ़ोन को 0 से 100% 1 घंटा 20 मिनट में फुल चार्ज करके दे देगा। इसके साथ 3.5 mm का ऑडियो जैक और एक अकेला Type-C पोर्ट देखने को मिल जाता है। अब इसकी लॉन्च डेट और प्राइसिंग की बात करें तो जैसा कि मैंने बताया ये फ़ोन ऑफिशियली चाइना में लॉन्च हो चुका है और इसके 1 से 2 हफ्ते के बाद सितंबर के मंथ में 15 से 20 हज़ार के बीच इंडियन मार्केट में भी देखने को मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स 15 हज़ार के बजट में दुनिया का पहला 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा वाला फ़ोन, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर, स्नैपड्रैगन 712 प्रोसेसर और 4000 mAh की बैटरी देखने को मिलने वाली है और साथ में कई फीचर्स इस फ़ोन में देखने को मिलने वाले हैं। अगर आप कोई कैमरा फ़ोन लेने की सोच रहे हैं तो ये फ़ोन आपके लिए बेस्ट है। तो फ्रेंड्स ये थे Realme XT की कन्फर्म स्पेसिफिक्स और फीचर्स, जो उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।